ऑलराइट, वेलकम बैक गाइस। सो आज हम बात करेंगे Samsung S24 Plus के बारे में और इन माय पर्सनल ओपिनियन दिस माइट बी द बेस्ट चॉइस फॉर यू। और इस वीडियो में वी विल फाइंड आउट दैट वेदर यू शुड गो फॉर दिस अल्ट्रा और द बेस वेरिएंट। सो टॉकिंग अबाउट द डिज़ाइन, तो ये 23 सीरीज का जुड़वा लगता है, बट 23 में थोड़ा ग्लॉसी फील देता था, बट दैट मीन्स a lot of fingerprints. But this is completely matte finish, so no more fingerprints. Secondly, the best thing in this is the size, जो कि दोस्तों too much handy और premium feel देता है अगर S24 Ultra से compare करें तो। And then the third best thing is the display, जो कि काफ़ी बढ़िया experience देता है। And other than that, the pixel per inch is actually higher and more sharper than S24 Ultra. और अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो हाँ, Exynos 2400 is going to be a huge debate. But इस साल Exynos 2400 performance is very good. मतलब अगर तुम सुपर गेमर हो, then it is not for you. Now talking about the camera, then it is similar to that of our old brother S22. Samsung has also added Galaxy AI, which can do a lot of cool features to make it a bit more fun. अब तो टाइम बढ़िया पास होगा यही सब करते करते। And now about the battery, then it comes with a 4900 mAh battery, जो कि 200 mAh ज़्यादा है लास्ट ईयर का 23 प्लस सीरीज से। तो चलो लेट्स डिग इनटू द अनबॉक्सिंग। तो अभी आपको S24 का कौन सा सीरीज लेना है, अगर काफ़ी पैसा है तो कमेंट बिलो। और इस फ़ोन का कौन सा फीचर आपको ज़्यादा अच्छा लगा वो भी कमेंट में बताना। एंड डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब फॉर मोर वीडियोज़ लाइक दिस।